हेलो फ्रेंड्स। आज की वीडियो में बताने वाले हैं जो हमारा आईफोन डिवाइस है इसमें कीबोर्ड क्लिक साउंड है जो उसको हम कैसे अपने फ़ोन में ऑफ़ कर सकते हैं। तो जो हमारा इसमें कीबोर्ड क्लिक साउंड है आपको दिखाते हैं। ये हमारा कीबोर्ड है, इसमें क्लिक करते हैं हमारे फ़ोन में थोड़ी हल्का साउंड आ रहा है, आपको सुनाई देगा। तो कीबोर्ड क्लिक साउंड को हम कैसे ऑफ़ कर सकते हैं अपने फ़ोन की सेटिंग पे जाकर। तो आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें देख सकते हैं इसमें आइकन से हमारे जो इसमें सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते देख सकते हैं जो हमारे फ़ोन के आइकन्स हैं, हमारे जो सेटिंग्स है हमारी फ़ोन की वो ओपन हो जाती है। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन आ जाता है साउंड हैप्टिक्स पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा ऑप्शन है इसमें कीबोर्ड क्लिक्स। तो जब हम कीबोर्ड वगैरह क्लिक करते हैं तो उसको साउंड आता है जो हम उसको ऑफ़ करना चाहते हैं, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारा जो कीबोर्ड क्लिक साउंड है वो ऑफ़ हो जाएगा। तो हम इस प्रकार अपनी फ़ोन की सेटिंग पे जाकर कीबोर्ड क्लिक साउंड को हम ऑफ़ कर सकते हैं आईफ़ोन डिवाइस में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। और थैंक यू।